तो भाइयों, अगर आपको खांसी चलती है, सूखी खांसी अगर आपको ज़्यादा ही चलती है, अगर आपकी उम्र 15 साल से ज़्यादा है, तो आप इस साइरप का इस्तेमाल करें। इस साइरप को आप दिन में 3 बार ले सकते हैं, सुबह दोपहर शाम। 10 ml के साथ आप इसको लें। इसकी MRP 113 रुपये है। मार्केट में आपको काफ़ी आसानी से मिल जाएगी। मैक्लोड कंपनी बनाती है इसे, लिंकोटस DX इसका नाम है। काफ़ी आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगी, वरना हमें कमेंट कर दे, हम आपके शहर तक पहुंचा देंगे।